जैकी श्रॉफ 62 साल के हो गए हैं भीड़ू शब्द के जनक। कुत्ते के साथ रह चुके हैं को स्टार। बॉलीवुड में भले ही जैकी श्रॉफ को आज टाइगर श्रॉफ के पिता के रूप में जाना जाता है, लेकिन जैकी के नाम पर ऐसे बहुत सारे रिकॉर्ड हैं जो किसी और के पास नहीं है। आज जब जैकी श्रॉफ 62 साल के हो रही हैं, तो हम आपके लिए लाए हैं वो खास बातें जो शायद आप उनके बारे में नहीं जानते होंगे। जैकी श्रॉफ को बॉलीवुड में भीड़ू शब्द का जनक माना जाता है। अंग्रेजी के ब्रो शब्द का अनुवाद इस शब्द को माना जा सकता है और ये ट्रेडमार्क जैकी श्रॉफ स्टाइल है। उनकी मिमिक्री करने वाले लोग अक्सर इसी शब्द से अपनी बात शुरू करते हैं और जैकी को फिल्मी पर्दा छोड़कर आप सब तरफ लोगों को भीड़ू बोलता सुनेंगे। जैकी श्रॉफ ने 90 के दशक के खत्म होने तक कभी भी अपनी मूंछों को नहीं छोड़ा। बॉलीवुड में मूंछ वाले हीरोज में गिने चुने हीरोज का ही नाम रहा है, जिसमें प्रदीप कुमार, अमोल पालेकर, राजकुमार, नाना पाटेकर, अनिल कपूर और जैकी श्रॉफ के नाम ही याद आते हैं। इन हीरोज में से सिर्फ जैकी ही थे जो अपनी किसी लीड फिल्म में बिना मूंछों के नहीं दिखे। जैकी के पास पहली 3D फिल्म में काम करने का भी अनुभव है। अपने करियर की शुरुआत में ही जैकी ने शिवा का इंसाफ नाम की फिल्म की थी, जो कि एक सुपर हीरो फिल्म थी। इस फिल्म को भारत की पहली 3D फिल्म के तौर पर शूट किया गया था। हालांकि बजट की कमी के चलते फिल्म को इंटरवल के बाद सामान्य फिल्म बना दिया गया था और बाद में पूरी फिल्म ही 2D में रिलीज हुई थी। जैकी वैसे तो बहुत बड़े हीरो थे, लेकिन अपनी चौथी ही फिल्म में उन्होंने सेकेंड लीड निभाया था। लेकिन बड़ी बात ये नहीं थी, बड़ी बात ये थी कि फिल्म का हीरो एक कुत्ता था। साल 1985 में आई फिल्म तेरी मेहरबानियां में जैकी एक कुत्ते के साथ को स्टार बने थे और फिल्म में वे तो मर जाते हैं, लेकिन कुत्ता उनका बदला लेता है। शाहरुख खान किसी समय में जैकी की फिल्म में जूनियर आर्टिस्ट थे। फिल्म किंग अंकल में वे एक छोटे से रोल में थे और जैकी फिल्म के हीरो थे, लेकिन इसके बाद कई फिल्मों में उन्होंने शाहरुख के सेकेंड लीड का रोल किया, जिसमें त्रिमूर्ति, 1, 2 का फॉर और देवदास जैसी फिल्में थी। जैकी श्रॉफ उन चंद अभिनेताओं में से हैं जिन्होंने चारों खान यानी आमिर, शाहरुख, सैफ और सलमान के साथ काम किया है। हालांकि किंग अंकल छोड़कर इन सभी फिल्मों में जैकी श्रॉफ सपोर्टिंग कलाकार के रूप में मौजूद थे, लेकिन जैकी के साथ की गई इन कलाकारों की लगभग सभी फिल्में हिट रही हैं, जैसे आमिर के साथ रंगीला, शाहरुख के साथ देवदास, सैफ के साथ एकलव्य और सलमान के साथ बंधन सुपरहिट फिल्में रही थी।